वो जो शायर था, चुप सा रहता था जिन्दगी के सरनाटों में चुप हो वया था वो बहुत तेज आवास थी उन सरनाटों की उलजनों के गेरे में एक घर बना लिया था उसने कहता था चान तोड़ कर जेब में रख लूँगा एक दिन तलबता था उसे छट पे जाने की इजाज़त नहीं थी हजारों आसुओं मिन्नतों के बाद भी दर्वासा बन था च्छट पे जाने का और चान्द हर रोज खुले आसमान में बचके निकल जाता था हर हाथ उस तक पहुँच पाने में नाकाम थाब तक किसी रात शायद जमाने के रखवाले दर्वासा बंद करना भूल गए थे शायर दोड़ा हुआ पहुँच गया च्छट पर आज चान्द की खैर नहीं थी देखा आसमान में सियाह रात टिम्टे माते सितारों के सिवा दिखा कुछ भी नहीं शायर उदास है के चान्द लापता है शायद मुझसे पहले कोई च्छट पर आ गया था खो चुका था वो जिन्दगी भर के देखे हुए सपनों को चान्द लापता था या रात अमावस की थी वो जो शायर था चुपसा रहता था बहकी बहकी इसी बातें करता था चान्द से गिर के मर गया है वो लोग कहते हैं खुदकुशी की है उसने खुदकुशी की है उसने बहकी पुदकुशी बतार था शाई that खुदकुशी की पुदकुशी ग dads की थाखः लाइंगा घए चेंवाशी कीन रहएर बहुशी की मै डींद।कुशी की बहुआ